तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो आज की इस वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग एंड क्विक रिव्यू लेने जा रहा हूँ एसएस ब्राइट स्पीकर, जो काफ़ी अच्छा है। और आपने जो थोड़ी सा इंट्रो में देखा होगा जिसमें जो स्वैग से करेंगे सबका स्वागत गाना आ रहा था, वो जी हाँ इसी से बज रहा था। और बाकी सब जो एडिट थी वो मैंने किया, लेकिन जो गाना था रियल इसी से बज रहा था। तो मेरे पास ये ब्लू कलर का स्पीकर है। तो हम बॉक्स की तरफ आ जाते हैं, तो इसमें सामने आपको जो स्पीकर आपने लिया रहेगा वो मेन इधर दिया रहेगा, और पीछे का इंफॉर्मेशन और फीचर्स दिया है। 3.5 mm का स्टीरियो ऑडियो केबल है, और ये रिचार्जेबल है। अगर आप इसको बैटरी को फुल रिचार्ज करते हैं तो लिखा है इसमें 3 घंटा आप लगातार इसको कंट्रोल यानी कि बजा सकते हो। और नीचे उसके कुछ सैंपल्स दिए कि और भी अलग अलग लुक में इसको मिलता है। तो आप लोग इसको पॉज करके भी पढ़ सकते हो अगर चाहो। वैसे तो मैंने पूरी इन्फॉर्मेशन आपको बता दी है। तो ये कलर में मिलता है, ऐसे टाइप में मिलता है, और जो मैंने ख़रीदा है वो ये है। तो कुछ ज़्यादा दिया नहीं है इस बॉक्स पे लिखे हुआ जो मैं आप लोगों को बताऊँ। तो अभी आ जाते हैं हम स्पीकर की तरफ। तो ये है स्पीकर, जो आगे उसका नाम दिया है और बीच में स्पीकर है, और आगे आगे उसकी ढकी हुई पूरी बॉडी ढकी हुई। तो स्पीकर पे आ जाते हैं हम। तो उठा के देखेंगे तो ज़्यादा हैवी भी नहीं है, हल्का है। और नीचे कुछ ज़्यादा दिया नहीं, नीचे उसका स्टैंड दिया है खड़े रहने का। और साइड में भी कुछ ज़्यादा दिया नहीं, यानी साइड में दिया नहीं। और पीछे इसका कंट्रोल दिया है, पीछे इधर दिया है चार्जिंग दिया है इधर, और उधर दिया है उसका वॉल्यूम का भी दिया हुआ है, वॉल्यूम अप एंड डाउन। वॉल्यूम को आप अप करेंगे तो फुल होगी, और डाउन करेंगे तो कम होगा। इधर ऑन ऑफ की बटन भी आपको दिए, ऑन करना तो ऑन कर सकते थे। और इधर उसकी वायर दी हुई है। तो वायर की बड़ी नहीं दी हुई है, लेकिन ठीक ठाक नहीं, जब बहुत छोटी दी। मुझे इसका ये नेगेटिव पॉइंट लगा कि वायर काफ़ी छोटी है। लेकिन आपको एक केबल ख़रीदना होगा, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ स्पीकर की भी प्लस और वायर की भी, जो आपको बड़ा मिलेगा उसमें आप कर सकते हो। आपके पास पीसी लैपटॉप है, आप कनेक्ट कर सकते हो। तो सही है फिर भी कि एक हिसाब से माइक सस्ता भी है और बजने में भी एकदम अच्छा है। अगर एक यूट्यूबर है आप, तो आप ले सकते हो। आपने ऑडियो में देख सकते हो कि आवाज़ कैसी थी, और बॉक्स के ऊपर लिखा है कि आप किस किस चीज़ों में इसको यूज़ कर सकते हो। तो इसमें बताया कि आप लैपटॉप में यूज़ कर सकते हो, डीवीडी में और एफएम में, और उसके बारे में दिया है कि चार्जिंग में। नीचे सब यही दिया हुआ है, और कुछ ज़्यादा हिंदी में उसका मॉडल नंबर दिया है, और कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं दी। आपको फीचर्स तो मैं पढ़ा चुका हूँ। अगर आपको इधर से अच्छा दिख रहा है तो आप इधर से पॉज करके पढ़ सको। तो अभी हम स्पीकर पे आ जाते हैं। तो स्पीकर का जो वायर जो है 3.5 mm जैक काफ़ी अच्छा है। अब मैं इसे पीछे से ऑन करूँ तो सामने इसका नॉर्मली नाम ही लिखा रहता है स्पीकर में। अब मैं इसे ऑन कर देता हूँ। तो आप जैसे इसको ऑन करेंगे तो सामने से लाइट आती है, बहुत अच्छा। आपको जैसे कि आप इसको बैकग्राउंड में रखेंगे, आप कोई अनबॉक्सिंग की वीडियो बनाएंगे तो काफ़ी अच्छा आउटलुक देगा। और मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा, इसके लिए मैंने ख़रीदा है। उसमें लाइट भी, और आप लाइट भी चेंज होती रहती है, पहले ना फटाफट जलेगी, फिर थोड़ा स्लो स्लो फिर फटाफट। तो काफ़ी अच्छा इसका आउटलुक है। मेरे को मालूम है कि मेरी ऑडियो क्वालिटी अच्छी नहीं है और वीडियो में एक हाथ से बनाऊँ, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। आपको आगे अपग्रेडेशन मिलेगा, और ऐसी ऐसी अच्छी वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना के दूँगा। आज के लिए इतना ही। वंदे मातरम।